इस रोड पे हज़ारों लोग आए थे फायरवर्क्स देखने के लिए, और जहाँ 1000 लोग हों वहाँ थोड़ी बहुत गंदगी तो हो ही जाती है, बट दुबई गवर्नमेंट ने इसे एक्सक्यूज़ बिल्कुल भी नहीं लिया। और सबसे बेस्ट चीज़ अगर कुछ लगी तो फायरवर्क्स के ठीक 10 मिनट के अंदर इन्होंने रोड क्लीन करना स्टार्ट कर दिया। इवन पूरा का पूरा रोड इन्होंने क्लीन कर दिया, और ये चीज़ दुबई को सबसे बेस्ट बनाती है, ये किसी और कंट्री में हो ही नहीं सकता। तो आप देखो यहाँ पे इन्होंने पूरा का पूरा रोड क्लीन कर दिया।